बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। विलेज बिज़नेस पॉइंट में खुश आमदीद। मैं हूं हाफिज़ अब्दुल मतीद और आज की वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत हूं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में डेयरी फार्म से मुताल्लिक़ चंद अहम नुकात पर बात करेंगे, जिन नुकात पर अमल किया जाए तो डेयरी फार्म उरूज पर पहुंच सकता है, और अगर इन नुकात पर अमल ना किया जाए, इनको नज़रअंदाज कर दिया जाए तो डेयरी फार्म फलाप हो जाता है, करोड़ों का लाखों का नुकसान हो सकता है। और आम तौर पर बड़े फार्मर्स इन नुकात पर अमल करते हैं और चंद ही सालों में 10 जानवरों से 20 जानवरों से शुरू करने के बाद 200-400 जानवरों तक वो अपने फार्म को ले जाते हैं। लेकिन हमारा आम किसान, हमारा आम फार्मर जो है, वो 10 जानवर से शुरू करता है, 10 साल बाद भी 10 जानवर, 20 साल बाद भी वो 10 जानवर पर ही खड़ा रहता है। तो उसकी मेन वजह, अहम रीज़न जो है, वो सिर्फ़ और सिर्फ ये कि वो इन नुकात पर अमल नहीं करते, जिन नुकात पर बड़े डेयरी फार्मर अमल करके अपने डेयरी फार्म को उरूज पर ले जा चुके हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम उन्हीं नुकात के ऊपर बात करेंगे ताकि आप लोगों को फ़ायदा हो, आप लोग इन पर अमल करें और अपने डेयरी फार्म को फलाप होने से बचाएं। तो दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ लगी बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके सामने वो 7 नुकात रखूँगा, आपके साथ वो 7 पॉइंट्स शेयर करूँगा। उनकी तफसील में नहीं जाऊँगा, तफसील में जाने से वीडियो लंबी हो जाएगी। आपके सामने जब वो नुकात आएंगे तो आपको सारी बात खुद ब खुद समझ आ जाएगी कि वो कौन से नुकात हैं और उन पर क्या करना चाहिए। तो दोस्तों, सबसे पहली चीज़ है बिज़नेस प्लान। कारोबार के अंदर सबसे पहली चीज़ होती है बिज़नेस प्लान। दोस्तों, दूसरी चीज़ है कि शेड पर ख़र्चा कम किया जाए। शेड पर ख़र्चा कम करेंगे तो नुकसान कम होगा, फ़ायदा ज़्यादा होगा। तीसरी चीज़ है दुरुस्त जानवरों का इंतखाब करना। दुरुस्त जानवरों के इंतखाब से डेयरी फार्म को फ़ायदा होगा, और अगर दुरुस्त जानवरों का इंतखाब ना हो तो डेयरी फार्म में नुकसान हो सकता है। दोस्तों, नंबर 4 पे है कि डेयरी फार्म में जानवरों से ज़्यादा पैदावार कैसे लेनी है। हमारे फार्मर को पता होना चाहिए कि हमने अपने जानवरों से पैदावार ज़्यादा प्रोडक्शन कैसे लेनी है। अगर पता होगा तो फार्म को फ़ायदा होगा, अगर पता नहीं होगा तो फार्म में नुकसान होगा। दोस्तों, नंबर 5 पे है ऑपरेशनल कास्ट, यानी इजाफी खर्चे। दोस्तों, शेड पर शुरू में जितने खर्चे कम किए जा सकें, जितने अखराजात कम किए जा सकें, उतना ही डेयरी फार्म को फ़ायदा होगा, और जितने अखराजात बढ़ाते चले जाएंगे डेयरी फार्म को नुकसान होगा। दोस्तों, छठी चीज़ है किड्स मोडेलिटी। शेड पर जानवरों के बच्चों का मर जाना। दोस्तों, अगर शेड पर बच्चों का ज़्यादा मोडेलिटी होगी तो फार्म को नुकसान होगा, और अगर हमारे फार्मर इनको कंट्रोल करें, इन पर काबू रखें, तो डेयरी फार्म को फ़ायदा होगा। दोस्तों, अगली वजह है जानवरों की वैक्सीनेशन करवाना। दोस्तों, जानवरों को वैक्सीनेशन करवाना बहुत ज़रूरी है। जो फार्मर जानवरों को वक्त पर वैक्सीनेशन करवाते हैं उनके फार्म बहाल हैं और वो कामयाब हैं, और जो फार्मर वैक्सीनेशन अपने जानवरों को नहीं करवाते तो वो फार्म नुकसान में जाते हैं, फलाप होते हैं। दोस्तों, मैं मुख्तलिफ़ फार्मों पे जाता हूँ, बड़े फार्मों पे भी जाता हूँ इंटरव्यू के लिए, छोटे फार्म्स पर भी जाता हूँ। तो दोस्तों, मैंने देखा है कि बड़े फार्मर्स इन 7 नुकात पर अमल करते हैं और अपने फार्म को बहुत आगे ले जा चुके हैं। दोस्तों, हमारे आम किसान, हमारे आम छोटे फार्मर जो हैं, वो इन पर अमल नहीं करते, जिनकी वजह से वो या तो उनको नुकसान हो रहा है, अगर नुकसान नहीं हो रहा तो फिर जिस लेवल से उन्होंने शुरू किया था, आज 10 साल के बाद भी वो उसी लेवल पे खड़े हैं। तो दोस्तों, इसलिए इन 7 नुकात पर अमल करें ताकि आपको डेयरी फार्म में फ़ायदा हो। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।